हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग इस आशा करता हूँ लोग बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर थंबनेल देख के समझ पाऊँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास वीवो का T144 वॉट डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी वीवो का T144 डिवाइस, लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में ईयरफोन प्रॉब्लम आ रहा है, वन साइड ईयरफोन काम नहीं कर रहा है, या दोनों साइड की ईयरफोन में साउंड है कम आ रहा है या आ नहीं रहा है। तो गैस यहाँ पर मैं इसको 100% फिक्स करूँ उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक के दौरान यहाँ पर पहली बार आए उस सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन वीडियो की लेके आते रहते हैं। अगर आपका कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गैस यहाँ पर आपका रीजन कुछ भी हो सकता है, जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारा ईयरफोन है कनेक्ट डिस्कनेक्ट कर रहा है, हेडफोन जैक है वर्क नहीं कर रहा है, या कनेक्ट डिस्कनेक्ट कर रहा है। किसी भाई का सवाल है वन साइड ईयरफोन में साउंड आता है, वन साइड ईयरफोन में साउंड नहीं आता है, या कॉलिंग के टाइम प्रॉब्लम आ रही है ईयरफोन के रिगार्डिंग, तो आपको उस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। यहाँ पर मैं आपको लेके चलता हूँ मल्टी स्क्रीन पर, वहाँ पर आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊंगा, सेम सेटिंग आपको फॉलो करनी है, आपका ईयरफोन प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पर मल्टी स्क्रीन पर भी प्रॉब्लम, आपको इस वीडियो को एंड तक वॉच करना। सबसे पहली बात आपको जाना है सेटिंग के अंदर। जैसे आप सेटिंग में अंदर आओगे एंड एक आपको ऑप्शन दिखाई देगा सिस्टम अपडेट का। जैसे किसी भाई का सवाल था कि भाई हमने मोबाइल को अपडेट किया तब से इस ईयरफोन में प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, कनेक्ट डिस्कनेक्ट कर रहा है या कोई और प्रॉब्लम आ रही, साउंड कम आ रहा है। तो गाइस यहाँ पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, वीवो के डिवाइस में कभी भी अपडेट के साथ में बग आए थे, जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद ईयरफोन के रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, सिंपली आपको नेक्स्ट का वेट करना है, जो कि वो बग फिक्स अपडेट का रीज करेंगे, उसमें आपके बग फिक्स हो जाएंगे। तो देन आपको आना है बैक। अब आपको जाना है सिंपली नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा शॉर्टकट एंड एस्पिलिटीज पर आपको क्लिक करना है। फिर आपको एस्पिलिटी देखना है नीचे की साइड आके, इस पर क्लिक करना है। फिर से आपको नीचे आना है, हेयरिंग एस्पिलिटी के नीचे दिखाई देगा आपको ऑडियो एडजस्टमेंट, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप ऑडियो एडजस्टमेंट पे आओगे, सबसे पहली बात तो आपका मोनो ऑडियो ऑफ होगा, तो आपको इसे ऑन कर देना। अगर ऑन है बाई चांस तो आपको ऑफ करके दोबारा से ऑन कर देना, ठीक है, ताकि अपडेट हो सके। दूसरी बात, आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ऑडियो बैलेंस का, इस पर आपको क्लिक करना है। चेक करना है ये लेफ्ट की साइड है कि राइट की साइड है, इसे आपको किधर भी हो बीचों बीच में कर देना है। प्रॉपर तरीके से दोनों साइड की ईयरफोन में साउंड आने लगेगा। एक चीज़ बोलना चाहूँगा, ये ऑडियो बैलेंस की सेटिंग में आपको बता रहा हूँ लेफ्ट या राइट वाली, अगर आपके डिवाइस में ईयरफोन नहीं लगा होगा तो ये स्पीकर पे वर्क करेगी, इस चीज़ का ध्यान रखना। आपका स्पीकर एक साइड का बंद हो जाएगा अगर लेफ्ट या राइट दिखा रहा है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। एंड यहाँ से स्पीकर बंद करने की ऑप्शन होता है, तो स्पीकर पर भी यहाँ पर बीचों बीच में ही कर देना, इस चीज़ का ध्यान रखना। इस सेटिंग को ईयरफोन लगाने के बाद ही आपको ट्राई करना है। देन आपको आना बैक। प्रॉपर तरीके से दोनों साइड की ईयरफोन में साउंड आने लगेगा। अब उसके बावजूद कोई प्रॉब्लम आ रही है आपके ईयरफोन में, तो एक चीज़ ध्यान रखें, वीवो के डिवाइस में जनरली कभी कभी ईयरफोन सपोर्ट नहीं करते। लोकल ईयरफोन खरीद के आना, लोकल मार्केट से चेक करने के बाद इस चीज़ का ध्यान रखें। प्रॉपर तरीके से आपका ईयरफोन का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। एंड आपका ईयरफोन का जो प्रॉब्लम आ रहा है कनेक्ट डिस्कनेक्ट कर रहा है, तो आप दूसरे फ्रेंड का ईयरफोन लगा के देखें, वो भी कनेक्ट डिस्कनेक्ट कर रहा है, तो आपका हेडफोन जैक खराब है। अगर वो नहीं कर रहा है तो आपका ईयरफोन खराब है, इस चीज़ का ध्यान रखें, ठीक है। उम्मीद करता हूँ हमारा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। कोई सवाल आपका कमेंट कर सकते हो। थैंक यू सो मच की वीडियो में बस इतना ही।